बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जल्दी जल्दी आगे बढ़ें, जल्दी जल्दी सपोर्ट करें ताकि उन बुज़ुर्गों के लिए, बच्चों के लिए, यतीमों के लिए, लवारिसों के लिए, बेयारो मददगार इंसानों के लिए जिनके लिए ये घर बन रहा है, इनके लिए मदद करें। ये हमें वॉशरूम्स बनाने थे, अभी कोई 35-40 वॉशरूम इस जगह बन रहे हैं, ऊपर बन रहे हैं, इसके दूसरी साइड पे कुछ 60-65 वॉशरूम्स अभी हम बना रहे हैं यहाँ पे। और फंड्स जितनी जल्दी जल्दी आएंगे उतनी जल्दी जल्दी काम होगा। तो आगे बढ़ें, सारिम बनी ट्रस्ट का साथ दें ताकि उन बेयार और मददगार की जल्द अज जल्द ज़्यादा से ज़्यादा मदद हो सके।